अस्सलामुअलैकुम, मैं पीस बी अपॉन यू। आप देख रहे हैं देवनार डायरीज़ और मैं एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ लेकर के आपके सामने आया हूँ। इस वीडियो में इंशाल्लाह आपको कोटा की एक जोड़ी बताऊँगा। 2 मेल कोटा अवेलेबल है फॉर सेल और ये अवेलेबल है एसएनएस गोट फार्म भोपाल, और बकरे अवेलेबल है कोटा में। ऑल ओवर मुंबई ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। तो बहुत ही अच्छे कलर कॉम्बिनेशन में बहुत ही अच्छे और हेल्दी बकरे। वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आगे बकरों की सारी डिटेल्स आपको बताऊँगा। तो जैसा मैंने बताया, माशाल्लाह से जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, ये दोनों ही कोटा बकरे, दोनों जोड़ी अवेलेबल है फॉर सेल। काफ़ी हेल्दी बकरे हैं, अच्छे कलर कॉम्बिनेशन में, वाइट में रेयर होते हैं कोटा। थोड़े से स्पॉट्स हैं और जो है ये दोनों जो है 4 दांत पे है। आगे इंशाल्लाह वीडियो में आपको इनके दांत भी दिखाऊंगा और दोनों 4 दांत पे है, खड़े सिक्के के है। इसके अलावा जो है इनका वेट 45 केजी एवरेज है। तो जैसा मैंने बताया, ये अवेलेबल है फॉर सेल एसएनएस गोट फार्म भोपाल और बकरे अवेलेबल कोटा में। देखिए ये 4 दांत पे है माशाल्लाह से। तो कोटा में अवेलेबल है, ऑल ओवर मुंबई ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है, एसएनएस गोट फार्म के ओनर सईद भाई के बकरे हैं ये, सईद भाई को कांटेक्ट कीजिए। और ये दूसरा बकरा, इसका भी दांत देखिए 4 दांत पे है, ये भी माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत बकरा। तो जो भी इंटरेस्टेड है, सईद भाई को कांटेक्ट कीजिए। सईद भाई का नंबर मैंने वीडियो और डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और प्लीज़ नोट कीजिए, ये इंटरनेशनल नंबर है, तो आप जो है सईद भाई को व्हाट्सएप करें। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो को एक रेफरेंस नंबर दिया गया है, तो जब भी आप कांटेक्ट करें सईद भाई को तो वो रेफरेंस नंबर मेंशन कीजिए, ताकि उनको समझने में दिक्कत ना हो कि कौन से बकरों की इन्फॉर्मेशन आप उनसे लेना चाहते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़, एक बार फिर से व्यूवर्स के लिए रिपीट कर दूं। 35 इनकी हाइट है, 45 एवरेज वेट है। दोनों बकरे 4 दांत पे, काफ़ी हेल्थी और एक्टिव और खूबसूरत माशाल्लाह से वाइट में कोटा बकरे। तो जल्द से जल्द कांटेक्ट कीजिए। और इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में amazon.in वेबसाइट का लिंक है। अगर आप कोई भी चीज़ amazon.in वेबसाइट से परचेज़ करना चाहते हैं तो उस लिंक पे क्लिक कीजिए, आप अपना प्रोडक्ट सर्च कीजिए और परचेज़ कीजिए। इंशाल्लाह चैनल को सपोर्ट होगा। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, यानी देवनार डायरी का। अगर आपको अपने बकरों की वीडियोस अपलोड करनी है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़, कोटा में जोड़ी कोटा में अवेलेबल, ऑल ओवर मुंबई ट्रांसपोर्ट अवेलेबल, और बकरे हैं एसएनएस गोट फार्म भोपाल के। तो बताइए वीडियो कैसा लगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और जो है अपना फीडबैक दीजिए, कमेंट कीजिए कि वीडियो आपको कैसा लगा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद ज़रूर से जो बेल आइकन होता है सब्सक्रिप्शन बटन के बाजू में, उसे दबाइए, ताकि आपको इस तरह के वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहे और कोई भी वीडियो आपसे मिस आउट ना हो, और मैं इसी तरह आपके लिए एक से एक बेहतरीन चीज़ जो है लाता रहूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। अंटिल देन, पीस। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।